Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu, only at TAC TV. کینیڈا اپنے شہریوں کو چین سے واپس لانے کے لیے تیار، سفارتی سطح پر بھرپور کوششیں، کرونا وائرس کا شکار افراد طیارے میں سوار نہیں ہو سکیں گے۔ ٹورنٹو میں پبلک ہیلتھ کے محکمے نے شدید موسمی وارننگ جاری کر دی، انتظامیہ نے کمزور طبقے کی سہولت کے لیے اقدامات کر لیے۔ کوئبیک کی مسجد میں حملے میں شہید ہونے والوں کی تیسری برسی کے موقع پر تقریب کا انعقاد، پریمیئر کا کہنا ہے کہ شہیدوں کو یاد رکھنا تمام شہریوں کی ذمہ داری ہے۔ مونٹریال میں مسافروں کے حقوق کے لیے ایک تحریک منظور کر لی گئی ہے، جس کے تحت شہریوں کو بس کے نہ رکنے یا نہ سٹاپ پر آنے کے نتیجے میں معاوضہ دیے جانے کا امکان ہے۔ عراقی دارالحکومت کے قریب امریکی فوجی اڈے پر ایرانی میزائل حملے میں 50 فوجی متاثر ہوئے، پینٹاگون نے اعتراف کر لیا۔ امریکی سینٹ میں مؤاخذے کے مقدمے کی کارروائی میں صدر ٹرمپ کے وکلاء نے اپنے دلائل مکمل کر لیے۔ ٹرمپ کے وکیل کہتے ہیں کہ ہمارا موقف بالکل واضح ہے، ہم نے کچھ لوگ کی پالیسی پر کبھی عمل نہیں کیا۔ چین میں کرونا وائرس سے ہلاک ہونے والوں کی تعداد 180 ہو گئی، جبکہ اب تک 8,500 سے زائد افراد اس وائرس سے متاثر ہوئے ہیں۔ بیت المقدس ہمارے ہاتھ سے چلا گیا تو پھر ہم مکہ اور مدینہ کو نہیں بچا پائیں گے، ترک صدر کا انتباہ۔ طیب اردوان کہتے ہیں بیت المقدس مسلمانوں کے لیے مقدس ہے، اسے اسرائیل کے حوالے نہیں کرنے دیں گے۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل شامل کریں گے اس بریک کے بعد۔ Pandit Vijayaram, a famous astrologer and psychic healer, palm reading, face reading, horoscope. Pandit Vijayaram ka kehna hai, inke paas aapki tamam samasyaon ka hal hai. Kale jadoo ka tod, aapka mehboob aapke kadmon mein, aapki marriage, job, karobar, bimari aur court kachehri samet tamam samasyaon ka hal. Tamam dharmon ke behan bhaiyon ki mushkilat dur kar sakte hain. All religions welcome. پنڈت وجے رام سے رابطہ کیجیے 6473912133 6473912133، ایڈریس 5330 یانگ سٹریٹ، نارتھ یارک، ٹورنٹو۔ کینیڈا سے خبر شامل کریں گے، آپ کو بتائیں ایئر کینیڈا نے بیجنگ اور شنگھائی کے لیے فضائی آپریشن معطل کر دیا ہے، جبکہ وہاں پھنسے کینیڈین کو واپس لانے کے لیے چین اقدامات کر رہا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ کینیڈا نے چین سے اپنے شہریوں کو واپس لانے کے لیے ایک طیارہ تیار کیا ہے، جس میں وہاں پھنسے کینیڈین کو واپس لایا جائے گا، تاہم کرونا وائرس سے متاثر افراد اس میں سوار نہیں ہو سکیں گے۔ کینیڈا کے چیف پبلک ہیلتھ آفیسر تھریسا ٹام نے کہا ہے کہ چینی حکام کسی بھی متاثرہ شخص کو طیارے میں سوار ہونے کی اجازت نہیں دیں گے۔ ہاؤس آف کامنس میں تھریسا ٹام کا کہنا تھا کہ چین کے پاس مرض کی تشخیص کے آلات موجود ہیں، اگر کسی میں وائرس موجود ہے تو اس کی تشخیص کی جا سکے۔ انہوں نے کہا کہ انکوبیشن کا دورانیہ 1 دن سے 14 دن تک ہوتا ہے، دوران پرواز اگر کسی میں وائرس کی علامات پائی گئیں تو اسے دیگر افراد سے علیحدہ کرنے کے لیے اقدامات کر رہے ہیں۔ دوسری جانب ایئر کینیڈا نے بیجنگ اور شنگھائی کے لیے فضائی آپریشن معطل کر دیا ہے۔ کینیڈا کے امور خارجہ کے وزیر نے اعلان کیا ہے کہ حکومت نے کینیڈا سے شہریوں کو واپس جانے کے لیے ایک طیارہ کرائے پر لیا ہے اور اس حوالے سے سفارتی محاذ پر بھی کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ اس کام میں کئی دن لگ سکتے ہیں کیونکہ متاثرہ خطے میں لاک ڈاؤن ہے۔ ٹورنٹو سے خبر شامل کرتے ہیں، آپ کو بتائیں ٹورنٹو پبلک ہیلتھ کی جانب سے شہر کے لیے شدید موسمی وارننگ جاری کی گئی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ ایک بار پھر شہر کو شدید موسم کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ٹورنٹو پبلک ہیلتھ کی جانب سے شہر کے لیے شدید موسمی وارننگ جاری کی گئی ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ ایک بار پھر شہر کو شدید موسم کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ایک نیوز ریلیز میں محکمے کی جانب سے کہا گیا ہے کہ شہر میں آئندہ 24 گھنٹے شدید سرد ہوں گے۔ انہوں نے بتایا کہ مقامی خدمات کو ایکٹیو کرتا ہے، جو کہ کمزور طبقے کو سہولتیں فراہم کرتی ہیں۔ الرٹ جاری ہونے کے ساتھ شہر کے میٹرو ہال پر واقع وارمنگ سینٹر کو کھول دیا گیا ہے، جسے دوپہر 12 بجے بند کر دیا گیا۔ انوائرمنٹ کینیڈا کی جانب سے کہا گیا ہے کہ شہر میں درجہ حرارت -15 سے -20 تک جا سکتا ہے۔
कोयबेक मस्जिद हमले में शहीद होने वालों की याद में मुनक़द तकरीब में गन कंट्रोल के हामी, सियासतदान और कोयबेक सिटी के शहरी मुकामी चर्च में जमा हुए। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। कोयबेक में मस्जिद हमले को 3 साल मुकम्मल हो गए। अफसोसनाक वाक़े में 6 नमाजी शहीद हो गए थे। इस मौके पर कोयबेक सिटी में एक तकरीब का इनेकाद किया गया, जिससे खिताब करते हुए वहाँ की मेयर का कहना था कि वो इस बात पर फख्र महसूस करती हैं, आज तमाम शहरी एक साथ जमा हैं और इस इत्तेहाद ने नफरत को शिकस्त दी है। कोयबेक के प्रीमियर फ्रांसिवा लेगो का कहना था कि मस्जिद पर हमले का वाकया पूरे सूबे पर एक दाग है। मुकामी चर्च में मस्जिद हमले में शहीद होने वालों की याद में मुनक्किदा तकरीब में शहर के मुख्तलिफ मजाहिब और तबकात से ताल्लुक रखने वाले अफराद ने शिरकत की, जिनमें हमले में बच जाने वाले गन कंट्रोल के हामी, सियासतदान और कोयबेक सिटी के शहरी शामिल हैं। लेगो का कहना था कि उस रात मुसलमानों के खिलाफ दिखाई जाने वाली नफरत कोयबेक की हकीकी नौयत के खिलाफ थी। तमाम शहरियों की ये जिम्मेदारी है कि इस रात शहीद होने वालों को याद रखें। मॉन्ट्रियल से खबर शामिल कर लेते हैं। आपको बताएं, मॉन्ट्रियल शहर की मेयर वैलेरी प्लोंट ने मुसाफिरों के हुकूक के मंसूबे को अच्छा करार दिया है। उन्होंने कहा इस तरीके से एसटीएम को जवाबदेह बनाया जा सकेगा। मजीद जानेंगे इस रिपोर्ट में। मॉन्ट्रियल में हुकूमत की जानिब से एक बिल पेश किया गया है, जिसके तहत शहरियों को बस ना रुकने या ना स्टॉप पर आने के नतीजे में मुआवजा दिए जाने का इम्कान है। शहर ने दो तरफा तहरीक मंजूर की है, जबकि एसटीएम अपने 2025 के स्ट्रेटेजिक मंसूबे के हिस्से के तौर पर दस्तावेज के लिए एक तजवीज तैयार करेगा। शहर की मेयर वैलेरी प्लोंट ने इस मंसूबे को अच्छा करार दिया है। उन्होंने कहा की इस तरीके से एसटीएम को जवाबदेह बनाया जा सकेगा। लेवल ट्रांजिट सिस्टम ट्रांसपोर्ट के मयार का एक चार्टर्ड है, ताहम माहिरीन समझते हैं कि ये शदीद सर्द मौसम में नाफिस नहीं होगा, ताहम इससे खिदमात की फरामी बेहतर होगी। यहाँ ये बात काबिले जिक्र है कि लावेल ट्रांजिट अथॉरिटी को गुज़िश्ता 2.5 सालों के दौरान 3,800 के करीब शिकायत मौसूल हुईं, जिस पर इदारे ने $18,000 अदा किए, लेकिन एसटीएम पर ताखीर पर कोई जिम्मेदारी आयद नहीं होती। माहिरीन की जानिब से कहा गया है कि हम ये चाहते हैं कि एसटीएम को जिम्मेदार बनाया जाए। पेंटागन से खबर शामिल कर लेते हैं। आपको बताया, पेंटागन के तर्जुमान लेफ्टिनेंट कर्नल थॉमस कैम्बल ने बताया कि ईरानी मिसाइल हमले में मुतासिर फौजियों में ट्रॉमेटिक ब्रेन इंजरी की तशखीस हुई है। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अमरीकी महकमा दिफा पेंटागन ने एतराफ किया है कि रवा माह के शुरू में इराकी दारुल हुकूमत के करीब अमरीकी फौजी अड्डे पर ईरानी मिसाइल हमले में 50 फौजी मुतासिर हुए। पेंटागन के तर्जुमान लेफ्टिनेंट कर्नल थॉमस कैम्बल ने बताया कि मुतासिर फौजियों में ट्रॉमेटिक ब्रेन इंजरी की तशखीस हुई। तर्जुमान ने कहा कि 50 में से 31 फौजियों का इलाज इराक में कराया गया, जिसके बाद वो ड्यूटी पर वापस आ गए हैं, जबकि 18 का जर्मनी में इलाज जारी है। उन्होंने कहा कि जहनी सदबे में मुब्तला एक अमरीकी अहलकार को कुवैत मुंतकिल किया गया था, जो इलाज के बाद ड्यूटी पर वापस आ चुका है। तर्जुमान के मुताबिक ईरानी मिसाइल हमले से ट्रामा में मुब्तला होने वाले फौजियों की तादाद बढ़ सकती है। कबल अजी मुतासर फौजियों की तादाद 11 और फिर 34 बताई गई थी। इब्तदा में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने दावा किया था कि ईरानी मिसाइल हमले में कोई फौजी जख्मी नहीं हुआ। ट्रंप के बुकला ने उन दावों को मुस्तरद किया कि सदर ने सियासी फायदे की गर्ज से यूक्रेन की फौजी इमदाद को रोका था। वाज़ेह रहे कि अमरीकी सदर के मुआखजे की कार्रवाई में ऐवान के 100 सेनेटर्स मुनसिफ का किरदार अदा कर रहे हैं। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। अमरीकी सेनेट में मुआखजे के मुकदमे की कार्रवाई में सदर डोनाल्ड ट्रंप के बुकला ने अपने दलाइल मुकम्मल कर लिए हैं। उन्होंने उन दावों को मुस्तरद किया, सदर ने सियासी फायदे की गर्ज से यूक्रेन की फौजी इमदाद को रोका था। वाज़ेह रहे कि ऐवान के 100 सेनेटर्स मुनसिफ का किरदार अदा कर रहे हैं। सदर ट्रंप के वकील ने उन्हें बताया कि हमारा मौकिफ बिल्कुल वाज़ेह है, हमने कुछ लो की पॉलिसी पर कभी अमल नहीं किया। उन्होंने कहा कि ये कहना दुरुस्त नहीं कि यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की से ट्रंप ने कहा कि 2020 में डेमोक्रेट पार्टी के मुमकिन उम्मीदवार और साबिक नायब सदर जो बाइडेन से मुतालिक तफ्तीश की जाए और ये कि तब तक आर्जी तौर पर यूक्रेन की $391 मिलियन की सालाना इमदाद रोकी जाएगी। अमरीकी सैनेटर्स इस बात पर गौर कर रहे हैं कि सदर के कौमी सलामती के साबिक मुशीर जॉन बोल्टन से तफ्तीश की जाए या नहीं। दूसरी जानिब अपने दलाइल मुकम्मल करते हुए व्हाइट हाउस के वकील ने कहा कि जिस कदर जल्द मुमकिन हो ये किस्सा खत्म हो जाना चाहिए। दिसंबर में वुहान शहर से शुरू होने वाला मर्ज अब तक 18 ममालिक में फैल चुका है। मजीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। चीन में कोरोना वायरस से हलाक होने वालों की तादाद 180 हो गई, जबकि अब तक 7,500 से ज्यादा अफराद इस वायरस से मुतासिर हुए हैं। दिसंबर में वुहान शहर से शुरू होने वाला मर्ज अब तक 18 ममालिक में फैल चुका है। कोरोना वायरस की सूरत हाल पर काबू पाने के लिए आलमी इदारा सेहत का हंगामी इजलास आज होगा। आलमी इदारा वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने पूरी दुनिया को कोरोना वायरस से निपटने के लिए अलर्ट रहने की हिदायत की है। वायरस के फैलाव के सबब गूगल ने चीन में तमाम दफातर आर्जी तौर पर बंद करने
का ऐलान किया है। कोरोना वायरस से हांगकांग और ताइवान की स्टॉक मार्केट्स भी मुतासिर हुई हैं। कोरोना वायरस के मुमकिन असरात से बचने के लिए ऑस्ट्रेलिया पहुंचने वाली चीन की खवातीन फुटबॉल टीम को ब्रिस्बेन के एक होटल में अलग थलग कर दिया गया है। उधर चीन के शहर वुहान से 200 के करीब अमरीकी शहरियों को लेकर खसूसी परवाज कैलिफोर्निया पहुंच गई। एयरपोर्ट पर खसूसी लिबास में मौजूद डॉक्टर्स की टीम ने मुसाफरों का इस्तकबाल किया। वायरस के मुमकिन फैलाव को रोकने के लिए चीन से आने वाले मुसाफरों को 72 घंटे खसूसी मराकज में रखा जाएगा। तुर्क सदर तैयब उर्दवान ने मुस्लिम उम्मा को खबरदार किया है कि बैतुल मकदस हमारे हाथ से चला गया तो फिर हम मक्का और मदीना को नहीं बचा पाएंगे। सदर ट्रंप का नाम निहाद अमन मंसूबा कभी कबूल नहीं करेंगे। मजीद जान लेते हैं इस रिपोर्ट में। तुर्क सदर तैयब उर्दवान ने कहा है कि बैतुल मकदस मुसलमानों के लिए मुकद्दस है, उसे इसराइल के हवाले नहीं करने देंगे। सदर ट्रंप का नाम निहाद अमन मंसूबा कभी कबूल नहीं करेंगे। तैयब उर्दवान ने मुस्लिम उम्मा को मुतनब्बे किया कि बैतुल मकदस हमारे हाथ से चला गया तो फिर हम मदीना और मक्का को नहीं बचा पाएंगे। बैतुल मकदस का मतलब इस्तंबुल, इस्लामाबाद, जकार्ता, मदीना, कायरा, दमक और बगदाद है। याद रहे कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने मशरिक वुस्ता के लिए अमन मनसूबे का ऐलान करते हुए वाज़ेह किया था कि मकबूजा यरूशलेम इसराइल का गैर मुनक़सिम दारुलहुकूमत के मशरिकी इलाका फलस्तीन का दारुल हुकूमत रहेगा। इसी के साथ ही टैक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैक टीवी। डेली कनेडियन न्यूज बुलेटिन इन हिंदी एंड उर्दू ओनली एट टैक टीवी।